उट मेकिंग दोकल पीपल एज अ स्टेक होल्डर उसके बाद आप डेवलपमेंट नहीं कर सकते जब आप जितना भी आप ओवर एमबिशियस प्लान बनाएं तो हमने ये सोचा है कि वहाँ के लोगों की जो बुनियादी ज़रूरत है पानी का मसला है वो हल करना है सैनिटेशन का मसला है वो हल करना है उनके ट्रांसपोर्टेशन का मसला है वो हल करना है तो रिबिलटेशन ऑफ ओल्ड टाउन गवादर के हवाले से एक प्रोजेक्ट हमने इनिशिएट किया उस प्रोजेक्ट के तहत सारे जो हिस्टोरिकल साइट्स हैं वो रिवाइव होंगे उनकी सड़कें बनेंगी गली गलियों में काम होगा सीरे एंड सैनिटेशन पर काम होगा पानी के हवाले से मैंने अपडेट कर दिया टूरिस्ट बस हम चला रहे हैं बल्कि मैं बल्कि एक हम और हम आइडिया पे काम कर रहे हैं कि हम एक क्रूज सर्विस स्टार्ट कर लें फेरी सर्विस स्टार्ट कर लें कराची को तो उस तो तो हवाले से इन जल्दी हम कोशिश करेंगे कि एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत हम एक इस तरह का कोई हम एक जॉइंट वेंचर कर लें तो अगर एक फ्री सर्विस स्टार्ट होगी तो ये बड़ा लोगों के लिए तो एक जबरदस्त किस्म का एक होगा एक फन होगा और वैसे भी कनेक्टिविटी तो हो जाएगी तो हम चाहते हैं कि रोड बाई सी और ये तीनों किस्म की कनेक्टिविटी हो और लोग जो सा जो मोड ऑफ सर्विस है वो अगर अवेल करना चाहते हैं वो अवेल कर सकें तो इनशाला बहुत जल्द हम आप लोगों को वहाँ बुलाएंगे। अभी पी में हमने रखा है हम एक ऑक्शन सिस्टम बना रहे हैं इंटरनेशनल ऑक्शन सिस्टम जिसमें यह कि एक हमारा माहगीर जो है वो अपनी फिश को इंटरनेशनल मार्केट में ऑक्शन कर सकता है डायरेक्ट वो हमने एक एक ऐप बना रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ बंदुस्तान ने उसके अप्रूवल भी दे दिए है और हमने पीएसडीपी में भी शामिल कर दिया है क्योंकि हमारे पास हार्बर का इशू है बलुस्तान में हार्बर हमारे पास अच्छे नहीं है तो हम लैंडिंग जो है वो नहीं कर सकते जाहिर है कि शुरू से सिस्टम को इतनी तवज्जो नहीं दी गई फिशरीज़ को जितनी देनी चाहिए थी ये एक अलमिया है हमारे साथ लेकिन हमने ऑक्शन सिस्टम किया है जिसमें माहगीर जो है वो इंटरनेशनल मार्केट में डायरेक्ट अपनी मछली बेच सकता है क्योंकि यूरोप ने हम पे बैंड लगाया हुआ है काफ़ी टाइम से पाकिस्तान पर बैंड है उसकी जाहिर है हमारी गलती है जिसकी वजह से हम पे बैंड है उस पर सिंध गवर्नमेंट भी देख रही है और फेडरल गवर्नमेंट भी उस पर काम कर रही है हम भी बलुस्तान में भी उसको देख रहे हैं तो इन शाला उस बैंड को हटाने के लिए आप जैसे दोस्तों की भी हमें ज़रूरत पड़ेगी यकी क्योंकि सिफारती कुछ चीज़ें होती हैं जिन पर इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं तो उस पर भी मैं चाहूँगा कि आप लोग हमें टाइम दें और आपका ग्रुप और दोस्त बैठे हैं उस पर हम पाकिस्तान के ऊपर जो एक बैंड लगा हुआ है उसको हटाने के लिए हम कोशिश करें फिशरीज सेक्टर को बेहतर कर पाकिस्तान में जैसो ज़रूरत है सबसे पहले हमें अपने जाल चेंज करने पड़ेंगे जो हम एक जो हमारे जाल यूज़ कर रहे हैं हम लोग हमें उसमें थोड़ा सा टेक्निक्स में चेंजिंग लानी पड़ेगी उसमें हमारे जो फिशरीज़ में इन्वेस्टर जो इस काम कर रहे हैं उनसे मैंने कई बार रिक्वेस्ट भी की है मैं एक बार फिर आपके तवसुस रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो लोग थोड़ा सा टेक्निक्स को चेंज करने की कोशिश करें और जो कानून के ख़िलाफ़ चीज़ें उसके उसको ज़रा उसकी तरफ ना जाए उसको ख़त्म करने की कोशिश करें और हमें फार्मिंग की तरफ आना चाहिए क्योंकि पाकिस्तान में फ़िशरीज सेक्टर में फार्मिंग का पंजाब में तो रुझान है लेकिन बलुस्तान और सिंध में नहीं है इतना हमें फ़िशरीज़ में फार्मिंग की तरफ आना चाहिए हम अगर फार्मिंग की तरफ आएंगे तो हमारे पास मिसालें मौजूद है वियतनाम है चाइना है श्रीलंका है जिनका जीडीपी का दस परसेंट तकरीबन वो जो है अपनी फार्मिंग फिशरीज सेक्टर से लेता है हम इस वक्त जो है वो वन परसेंट पर है पाकिस्तान हालांकि हमारे पास कोस्टल एरिया बहुत बड़ा है अगर पाकिस्तान में हम अगर फार्मिंग की तरफ आए तो हमारा जो है वो हम दो डेढ़ दो परसेंट डी डी पी का आ सकता है फिशरी सेक्टर में तो यकीन हमें फार्मिंग की तरफ इन्वेस्टमेंट की भी आ, आना चाहिए और बलुस्तान का एरिया सोमियानी है जीवनी है पसनी है वहाँ आप लोग अगर शिम फार्मिंग की तरफ आएंगे तो आपको मायूसी नहीं होगी और हम आपको वेलकम करेंगे मैं एज अ चेयरमैन मेरे लिए किसी भी किस्म हम आपको बिल्कुल हर किस्म की सहूलत देंगे आप आएंगे बलुस्तान में तो इन आपको मायूसी नहीं होगी थैंक यू लोगों को इनवाइट किया जा रहा है कि वो इन्वेस्टमेंट करें और हमें भी मुझे भी बुलाया गया कमरानी साहब को बुलाया गया और मैं चाहता हूँ कि हमारे दूसरे भी इदारे हैं बी सी डी ए है और दूसरे भी दो तीन ऐसे इदारे हैं क्योंकि कोस्टल से रिलेटेड जो आप कह रहे हैं मास्टर प्लानिंग और जी डी ए का कमरानी साहब बताएँगे क्या है चूंकि मैं बी सी डी ए के बोर्ड का मैंबर भी हूँ और बलुस्तान से ज़ाहिर कोस्टल एरिए को मैं देखता भी हूँ पूरा तो मैं आपको बता दूँ कि हमारी मास्टर प्लानिंग भी हो गई है हमने कम्प्लीट कर ली है बी सी डी ए की मास्टर प्लानिंग और टूरिज्म के लिए पूरे बलुस्तान में चाहे कंड है गडानी है सोनम्यनी है उस पर गवर्नमेंट रिजॉर्ट बना रही है उस पर काम भी चल रहा है कंड में तकरीबन तैयार हो गया है और डाम का भी ऑलमोस्ट स्टार्ट है वो भी सोनम्यनी डाम के करीब जो है वो भी बन रहा है और, और माड़ा में भी आप लोग जाएँ तो वहाँ भी कोस्टल डेवलपमेंट अथॉरिटी भी काम कर रही है और दूसरे प्राइवेट लोगों ने भी वहाँ हट्स भी बनाए हुए हैं और मैं समझता हूँ इस वक्त अगर बलुस्तान में टूरिज्म पे काम किया जाए कोस्टल एरिए पे तो बहुत ज्यादा चार्म भी है और जो भी इन्वेस्टर इस वक्त अगर इन्वेस्टमेंट करेगा तो यकीन वो फ़ायदे में जाएगा और उसको बेनिफिट ही होगा क्योंकि एक चीज़ मैंने कुछ दिन पहले एक मैं किसी शो में बैठा था टीवी वी टॉक शो में तो उन्होंने मुझसे कहा कि सेफ्टी के हवाले से क्योंकि वो ख़ातून थी उन्होंने कहा कि अगर कोई खातून जाती है वहाँ फैमिली जाती है तो कोस्टल एरिया में वहाँ हमने सुना है बड़े मसले हैं तो मैंने उन्हें कहा कि आ, मैं आपको गारंटी देता हूँ आप मुझसे लिखवा के ले लें आप अकेली यहाँ से जाएँ ग्वादर तक अगर खुदा न खास्ता आपकी गाड़ी खराब होती है मैंने कहा मैं आपको लिख के देता हूँ वहां का मकामी है, अगर गुजरेगा या देखेगा आपके पास आएगा आपकी गाड़ी भी ठीक कराएगा आपको खाना भी खिलाएगा चाहे रात का टाइम है चाहे दोपहर का टाइम है वो आपको इज्जत भी देगा आपको अपने घर ले जाएगा मैंने कहा यूरोप से ज्यादा सेफ है कोस्टल एरिया हमारा अलहमद लास्तान का कोस्टल एरिया यूरोप से ज्यादा सेफ है यकीन कोई दुश्मन ममालिक लोग हैं जो कोई अगर इस तरह की कार्रवाई करवाते भी हैं तो वो लोग आते हैं एक साल में एक बार उन्होंने वो क्योंकि वो तो प्लान कर रहे हैं हमारे खिलाफ वो तो हर जगह होता है वो एक प्लान करते हैं लेकिन वो चले लेकिन जो मकामी है वहाँ का वो इन चीज़ों में नहीं है हंड्रेड परसेंट नहीं है मैं इसकी इन, मतलब गारंटी देता हूँ आप लोगों को कि ग्वादर और माड़ा पसनी जीवनी लसबेला वहाँ का मकामी इन चीज़ों में नहीं है किसी भी सूरत में इन्वॉल्व नहीं है बाकी उसके बाद तो, क्योंकि दूसरे भी लोग हैं तो टाइम बड़ा शॉर्ट है फिशरीज़ पे आते हैं तो फिशरीज़ पे जो है वो आ, हमने इस तरह और हमारी जो कंपनी है वो अफगान टाज का, का काम कर रही है वहाँ पे और अभी हम लोग जो है वहाँ पे कोई एक दो बातें की हैं कि एक इसको टूरिज्म के लिए डेवलप किया जाए और वहाँ के लिए लोगों को अब टूरिज्म का वहाँ सबसे बड़ा मसला इस वक्त यही है सिक्योरिटी प्रॉब्लम है अब हमारी जो अदारे हैं सिक्योरिटी का वहाँ इंतज़ाम कर रहे हैं तो मैं समझता हूँ नींद साहब ने बड़ा मख्तसिल जो, जो है गवादिर के बारे में जो है बयान किया है तो मैं थोड़ा सा कामना साहब से बताऊँ कि मैं आप जो तो ने मुझे इस तकरीब में इन्वाइट किया और इतने अच्छे में नवाज लोग हैं मौजूद हैं नाम काम साहब हैंजीबानी साहब डायरेक्टर जनरल गुज़र शॉर्ट है तो काम तो होगा लेट नाइट फोन किया और यहाँ पर तशरीफ लाए मैं आप तमाम दोस्तों का मशगूर हूँ Oh. Mm -hmm.